आज हम बात करेंगे एक ऐसी मुद्रा के बारे में जो कि आपके खर्राटों को कम करने में मदद करेगी और साथ ही साथ आपके ब्रेन में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाने में भी ये मुद्रा मदद करेगी। तो इस मुद्रा का नाम है आदि मुद्रा। आदि मुद्रा का अभ्यास आप कभी भी कर सकते हैं। तो इस मुद्रा का अभ्यास करने के लिए आपको करना क्या है, अपने दोनों हाथों में आपका जो अंगूठा है इसे आपको छोटी उंगली के बिल्कुल बेस में इस तरह से लगा लेना है और उसके बाद सारी उंगलियों से अंगूठे को इस तरह से बंद कर देना है। इस तरह से आपको मुद्रा बनानी है और दोनों हाथों में, और उसके बाद किसी भी मेडिटेटिव पोज में आराम से आपको बैठ जाना है और इसी स्थिति में आपको पूरा ध्यान अपनी सांसों पर बना के रखना है। लगभग 5 से 10 मिनट रोज आपको इस मुद्रा का अभ्यास करना है। इसके लाभ आपको निश्चित रूप से मिलेंगे।